मेरी ओर से आप लोगों को प्रणाम। खांसी बहुत लग गया, खांसने से पूरा चेहरा लाल होता, बस होता रात में पूरा खांसने से। तो क्या करना है, एक अदरक लीजिए 1 इंच, उसको हल्के आंच पे उसको भूनना है ज़रा। भून के उसको अदरक हल्दी लगाकर मुंह में रखने से कैसे भी खांसी हो तो कम होता। करके देखिए। प्रणाम।